नमस्कार दोस्तों, आइए इस वीडियो में हम जानते हैं कि सर्दी जुकाम से लेकर वायरल फीवर की भी कर देने वाली 5 बेस्ट काढ़ा की। नंबर 1 पे है तुलसी का काढ़ा। तुलसी का काढ़ा कैसे बनाएं? इस काढ़ा को बनाने के लिए आपको चाहिए 10 ग्राम दालचीनी, तेज पत्ता 10 ग्राम, सौंफ 50 ग्राम, छोटी इलायची के दाने 15 ग्राम और 10 ग्राम काली मिर्च। कैसे बनाएं यह काढ़ा? सारी चीज़ों को पीसकर एक कांच के डिब्बे में भरकर रख लें। 2 कप पानी एक बर्तन में डालकर गर्म करें। जब इसमें उबाल आ जाए तो इसमें आधा छोटा चम्मच तैयार किया काढ़ा मिश्रण डालकर ढक दें। थोड़ी देर तक उबालने दें, फिर छान कर कप में डाल लें। थोड़ा गर्म रहने पर ही चाय की तरह फूंक मारकर इस काढ़े को पिए। इससे बहुत आराम मिलता है सर्दी जुकाम में। यूँ मानिए ये तो ख़त्म ही कर देता है। नंबर 2 पे है लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च का काढ़ा। लौंग, तुलसी, अदरक, काली मिर्च काढ़ा रेसिपी कैसे बनाएं? सर्दी जुकाम में नाक बंद होने और सीने में दर्द को कम करने के लिए यह काढ़ा बहुत उपयोगी माना जाता है। लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च का काढ़ा सर्दी जुकाम में फ़ायदा पहुंचाता है। इस काढ़े से पाचन क्रिया दुरुस्त होती है। अदरक का रस गले की खराश को कम करता है। कैसे तैयार करें यह काढ़ा? लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च का काढ़ा बनाने के लिए एक बर्तन में 2 कप पानी, 7-8 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 लौंग और 1 बड़ा चम्मच कद्दूकस किया अदरक लें। इसे मध्यम आंच पर रखकर 8-10 मिनट तक उबालें। इसे छान लें और हल्का गुनगुना ही पिए। रोजाना सुबह शाम पीने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। नंबर 3 पे काढ़ा है इलायची शहद का काढ़ा, यानी इलायची शहद वाला काढ़ा। इलायची शहद वाला काढ़ा कैसे बनाएं? कोरोना के शुरुआती लक्षण में सांस लेने में तकलीफ होती थी। हालांकि ज़रूरी नहीं यह कोरोना के ही सिम्टम्स हो, लेकिन अगर ऐसी परेशानी है तो टेस्ट करवाने से पहले इलायची शहद का काढ़ा आपको इस तकलीफ से छुटकारा दिला सकता है। कैसे बनाएं यह काढ़ा? इलायची शहद वाला काढ़ा बनाने के लिए एक बर्तन में 2 कप पानी, 1 चम्मच इलायची पाउडर डालकर कम से कम 10 मिनट तक उबालें। फिर छान कर गिलास में डाल लें। हल्का गुनगुना रहने पर 1 चम्मच शहद डालकर घोलें और पी लें। नंबर 4 पे काढ़ा है लौंग, तुलसी और काला नमक का काढ़ा। लौंग, तुलसी और काला नमक काढ़ा कैसे बनाएं? लौंग, तुलसी और काला नमक का काढ़ा जोड़ों के दर्द में राहत पहुंचाता है। इस तरह का काढ़ा बनाने के लिए एक बर्तन में 2 गिलास पानी धीमी आंच पर रखें। इसमें 8-10 तुलसी के पत्ते, 5 लौंग डालकर अच्छी तरह उबाल लें। जब पानी आधा हो जाए तो एक कांच की गिलास में छान लें। इसमें स्वादानुसार काला नमक मिला लें। गुनगुना ही पिए, यह बहुत फ़ायदा करता है। नंबर 5 पे है वायरल फीवर को कम करने वाला काढ़ा। वायरल फीवर काढ़ा रेसिपी। बदलते मौसम में हर दूसरे व्यक्ति को वायरल फीवर जैसी समस्या होती है। इससे बचने के लिए गोली दवा अगर नहीं खाना चाहते हैं तो यह काढ़ा अवश्य बनाकर पिए। इसके बनाने के आपको 1 बड़ी इलायची, दालचीनी का 1 टुकड़ा, 5 काली मिर्च, 3 लौंग, आधा चम्मच अजवाइन की और 1 चुटकी हल्दी। एक बर्तन में 1.5 गिलास पानी डालें और उसमें सभी चीज़ें डाल दें। जब पानी आधा बचे तो एक कांच की गिलास में छान लें। इसमें 1 चुटकी हल्दी डालें और गुनगुना ही पिए। ये सभी काढ़े शरीर में गर्मी पैदा करते हैं, इसीलिए इन्हें पानी के साथ ही खान पान का भी ख्याल रखना होगा। अगर खाली पेट पिएंगे तो लूज मोशन भी हो सकता है। आपको बता दें कि यह घरेलू उपचार है। अगर आप किसी गंभीर बीमारी की दवाइयाँ ले रहे हैं तो काढ़ा पीने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सुझाव। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
आपको ऐसे ही उपयोगी काढ़ों के बारे में या आयुर्वेदिक दवाओं के बारे में जानना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए।